नंबर 1, कोका कोला को सीधे ग्लास में डालने पर बहुत सारा झाग बनता है, लेकिन अगर ग्लास को बोतल के ऊपर इस तरह उल्टा रखकर कोला पलटोगे तो बिना झाग के कोला ग्लास में भर जाएगा। नंबर 2, अंगूर को डंठल से अलग करने के लिए उसे कपड़े से ढककर हल्के हाथों से रगड़ो। अंगूर बिना टूटे आसानी से डंठल से अलग हो जाएंगे। नंबर 3, गंदे और जले हुए तेल को साफ करने के लिए उसमें मैदे और पानी का घोल डालो। अब इसे थोड़ी देर चलाओ। मैदे का घोल सारी गंदगी को सोख लेगा और आपका तेल एकदम साफ हो जाएगा। नंबर 4, वॉश बेसिन के कोनों को साफ करने के लिए नल पर एक गुब्बारा लगाओ और उसके नीचे छोटा सा कट लगा दो। अब गुब्बारे को घुमाकर बेसिन के हर कोने को आसानी से साफ कर लो। नंबर 5, घर पर स्टाइलस पेन बनाने के लिए किसी भी पेन के ऊपर सिल्वर फॉइल को अच्छी तरह लपेट दो। अब इससे आप अपने फोन की स्क्रीन पर आसानी से लिख सकते हो। अगर आप भी इस नाम से प्यार करते हैं तो कमेंट में अल्लाहू अकबर जरूर लिखें।